स्टार्ट। एक और टेस्ट था। तो करछली बना रहे हम, करछली भूल गए घर पे ही। और थोड़ी नेचर की सहायता ले रहे हैं करछली है। चिकन नाए की तो मैंने हो जाएगा, मीट की तो ठीक है। ये धो लिया मैंने। ये एक और ब्लॉगर वो मैन वर्सेस वर्ल्ड में ऐसे बनाते हैं। यहाँ पे रख दो, वो गंदी हो जाएगी। दिखाओ मेरे को। गाइस वो पानी है और सब जगह ही पानी पानी है। मिलता है थोड़ी देर बाद। गाइस देख लो ऊंचाई पे आग चुका हूँ मैं। ये देखो वाइट। अब मैं कहाँ खड़ा हूँ गाइस, देखना कितने बड़े पत्थर पे। हाँ तो मैडम कैसा मज़ा आ रहा है? बहुत मजा आ रहा है। ये झरना चल रहा है, नदी चल रही है और यहाँ पे खाना पक रहा है। कच्चा नहीं रहना चाहिए बिल्कुल। सारी चीज़ें ला के दी हैं, पैर भी डुबो दिया पानी में। ये हमारा गार्ड है। अरे ये डाल देना इसके अंदर। गाइस मस्त मीट बनता हुआ। अरे करछली कितनी स्टैंडर्ड है देखो। ये और यहाँ झरना चलता हुआ नदी मस्त एकदम। तू क्या कर रही है? बीड़ी पी रही है? ये देखो गाइस पहाड़। वाह ये ओ झरना आ रहा है लेकिन। अरे आप ना सही बनी है। मीट बन रहा है, यहीं खाएंगे मस्त एकदम और यहीं निकाल देंगे। ये ना ये अपनी सामग्री है, गाड़ी अपनी ऊपर खड़ी है वहाँ। ये देखो ये झरना मस्त। ये मेरा पैर घुस गया पानी में भी। मैडम ये वीडियो तो अच्छी आ रही है। अच्छी बनेगी। मसाला तो सारा डाल दिया। कितने अच्छा यहाँ तो कैसा ही बन जाए, यहाँ तो सब अच्छा लगेगा। हम एक बार गए, मस्त चिकन। और इसमें नमक तो डाल दो। है डाल दिया। डाल दिया भाई साहब, दाल हो गया एकदम मस्त एकदम। पता नहीं कैसा मैंने चख के देख तो ले, हाथ कर। मैंने हाथ धो ले। नेचुरल वाटर इन द झरना। ले इधर धनिया कट रहा है मुर्गे के लिए। वाह मिर्च। सही है। ये मिर्च होम की थोड़ा ना गोल्डी की थी। गोल्डी की मिर्च में ज़्यादा तेज भी होता है। ढक्कन लगाना है ना कि हम उधर पड़े और ये पूरा पलट गया। तब मैं धोना था। इस पानी से धोऊंगी धनिया। क्या? धनिया नहीं इससे धो, इससे धो। ले जी इधर तो देखो। घर से निकाल दिया घर वालों ने। जंगल में आके खाना बना। जंगल में आके खाना मंगा रहे हैं भेड़ियों के बीच। कभी भेड़िए थेर तेंदुआ आ सकते हैं। कभी भी यहाँ कोई भी जानवर हमला कर सकता है। हमला कर सकता है। जल्दी जल्दी खाना खा ले। एक लोमड़ी है भटक रही है। एक तेंदुआ मारा गया। कहाँ गया तेंदुआ? ऊपर गया है सड़क पर गया है। वीडियो बनाना। देखो गाइस मस्त एकदम व्यू।
दे देंगे हैं? हमारा कुकर ले लेंगे। नहीं, तेंदुआ आ गया तो कुकर छोड़ के भागना पड़ेगा। अपना चिकन बचाना है या चिकन खाना है? जंगल में हम आ रहे थे, हमें एक तेंदुआ मिल गया। ये देखो, ये है तेंदुआ। ये उसे शर्म आ गई, कह रहा पिछवाड़ा दिखाऊंगा। कह रहा चिकन बनना है, मेरा हिस्सा भी है। कोई नहीं, तेरा हिस्सा भी है बेटा, तेरा हिस्सा भी है, टेंशन मत ले, तेरा भी हिस्सा है। बहुत देर से बैठे, इतनी देर से चूल्हा बना रहे थे, तब से चूल्हा नहीं बना है, क्या कर रहा है? माइक में कहो जो कहना। थाली बनने लगी। ये मस्त मुर्गा बना है एकदम, देखो ऐसा लग रहा है अभी निकलेगा तोड़ू को बोल जाएगा। मेरे को उसमें दे दे यार। रोटी खाऊंगी। रुक जा। फूड मैंने अपने लिए रखी थी, ये आधी मुझे चाहिए। क्या? फूड। है तो फूड। बढ़िया है, बहुत बढ़िया। चिकन बन चुका है, सब खा रहे हैं मस्त एकदम। ये देखो, चिकन स्मॉल लॉलीपॉप, ये कुकर खाली हो चुका है। ये लगती है लेग पीस, ये ब्राउनी। आग जल रही है। ये रही मैडम की थाली, ये रही अपनी थाली। चिकन लेग पीस। नो